ये गाय दादी के लिए बहुत सारा दूध देती है। दादी गाय के लिए खूब सारे केले खिलाती हैं और गाय हर रोज दादी के लिए खूब सारा दूध देती है। फिर दादी बाजार में दूध को बेचने जाती है और दादी का दूध बिक जाता है और दादी बहुत अमीर बन जाती है। दादी गाय से बहुत प्यार करती है। लेकिन एक दिन गाय मर जाती है तो दादी बहुत रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।